कितना अच्छा है देखिए। ये देखिए। Yo, alright, so hopes guys, my name is MD zihen back into the game with a new video baby। एक आध धर्मपुर साइड जाएंगे और वहाँ पर जुबेली में एंटरटेनमेंट करेंगे। इस व्लॉग में आपको मजा आएगा, तो व्लॉग में बने रहिए। आ चुके हैं हम, तो गाइस हम जाएंगे। I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Guys, मैं और मेरा फ्रेंड अब यहाँ से हम निकलते हैं अपने डेस्टिनेशन की ओर। तो वहाँ पर जाके आपको एंटरटेन करेंगे, तो बने रहिएगा। I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. तो होप्स गाइस, तो हम आ चुके हैं डेस्टिनेशन पर। तो देखिए डेस्टिनेशन कैसी लग रही है, आप सबको अच्छी लग रही होगी। और अंदर और सब है, वीडियो में बने रहेगा, आपको मज़ा जरूर आएगा। मास्क नहीं निकल सकता, सो होप्स कोरोना चल रहा है, तो बने रहिए वीडियो में। तो देखिए सब नज़ारा, और अंदर और सब बहुत कुछ है, वीडियो में बने रहेगा। એમની મજા આવે. હા પેલું જરા हाँ तो गाइस ये देखिए सब नज़ारा है यहाँ का, ब्यूटीफुल। देखिए कितना अच्छा है, देखिए। ये देखिए सब ब्यूटीफुल। अंदर सही गाइस, अंदर और सब फोटो पाड़ी में बोलो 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 है कोई बोलो ना, कोई बोलो बोलो। यो देखिए गाइस, मोर कितना अच्छा लग रहा है। गाइस ये देखिए, ये देखिए सर गाइस अंदर। तो गाइस आप सब देखा ये सब, ये देखिए ये सब ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल जगह है, वीडियो बने रही। ये देखिए ये देखिए ये कितना सो क्यूट, सब बने रहे। और आगे वहाँ सब बहुत इंटरेस्टिंग और है, तो देखना वीडियो में। जो गाइस नज़ारा देखिए।
तो आपको मैं अंदर ले चलता हूँ। तो गाइस ये देखिए, सो ब्यूटीफुल गाइस। तो गाइस ये देखिए, ये सब, ये देखिए गाइस, ये देखिए ये सब। सो ब्यूटीफुल गाइस, ब्लॉग दिस बेटर। गाइस फ्रेंड्स, तो ये सब देखिए। गाइस ये देखिए कुआं। गाइस ये सब देखिए, ये गाइस ये देखिए, ये गाइस, और इसमें देखिए कितना लंबा हो गया। अच्छा, हमको सिखा रिया है। मैं ये देखिए। तो फ्रेंड्स अब जाते हैं, अब बुलबुलैया में जाते हैं अंदर। वो साइड है, वो साइड बुलबुलैया है अंदर, तो उसमें चलते हैं। ये रहा बुलबुलैया, ये जा रहा है मेरा फ्रेंड। तो इसमें हम चलते हैं, देखना है इसमें कहाँ कहाँ अथराते हैं, कहाँ कहाँ नहीं अथराते हैं। चलते हैं बुलबुलैया में। फिर गाइस तो गाइस सब देखिए, तो गाइस एक कहाँ पर निकल रहा है मुझे नहीं मालूम। ये तो आंखें हैं गाइस, ये देखिए हम कहाँ से कहाँ। तो गाइस सेंटर में नहीं जाना है इसमें, हैं सीजी का ले जाता हूँ। तो गाइस अब इसमें चलते हैं, इसके अंदर। देखिए मेरा फ्रेंड का आता सर ऊपर है, नीचे की बॉडी नहीं। ऐसे देखिए, कितना चाहिए देखिए। तो गाइस इसे देखते हैं 10 सेकंड तक क्या होता है। 10 सेकंड तक देखना आप। अब जाते हैं इसमें, देखते हैं इसमें क्या क्या है, ये सब देख लीजिए। कैसे देखिए मेल भेजा, ये देखिए तो ऐसे सब देखिए। यहाँ पर 3D साइंस शो भी है, पर अभी फिलहाल वो बंद है। ये देखिए कछुआ, कछुआ ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए जिंदा है ये, वरना टांगे बाहर नहीं निकल रहा है।
गाइस ये देखिए ससले रैबिट, ये रहे गाइस, ये देखिए ये रहे रैबिट। तो गाइस आप सबको मजा आई होगी, ये देखिए सब, सबको मजा आई ना? नहीं आई कमेंट में ज़रूर करना। और तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तो बाय।